इस साल अपनी एक सीट रिजर्व करने के लिए कंप्लीट स्ट्रेटजी और कंप्लीट नॉलेज के लिए आखिर कहां से करें तैयारी। बच्चों का टारगेट हो सकता है बैंकिंग का एग्जाम, या तो टारगेट हो आपका एसएससी का, हो सकता है टारगेट आपका रेलवे का एग्जाम, या तो टारगेट हो डीआरडीओ का। कंप्लीट पैकेज, कंप्लीट क्लासेस जो बेसिक से लेकर हाई लेवल के कोर्सेज को कंप्लीट करती है, उसकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन दी जाएगी इस वीडियो में। तो वाईफाई चैंप टीम आपका सपोर्ट करती है और आपके सिलेक्शन में आप सभी के लिए पूरी तरीके से कैसे काम करेगी, आइए इस वीडियो में देखते हैं। तो जैसा कि यहां पर जो नेक्स्ट स्लाइड है वो स्लाइड आपको बताएगी कि आखिर वाईफाई चैंप टीम आपके लिए कौन कौन से एग्जाम्स कवर करा रही है। तो आपके लिए यहां पर कुछ एग्जाम्स हाईलाइट किए गए हैं, जैसे एसएससी का एग्जाम हो गया, बैंकिंग के एग्जाम हो गया, और अदर में आपका रेलवे का एग्जाम आ गया, डीआरडीओ एग्जाम आ गया और स्टेट लेवल के एग्जाम्स हो गए। ये सारे के सारे एग्जाम्स जो बड़े लेवल के एग्जाम्स इंडिया में होते हैं, इन सारे एग्जाम्स में इन सारे के सारे जितने भी गोल हैं, इन सभी में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, जैसे एसएससी के 6 एग्जाम्स होते हैं, ऐसे ही बैंकिंग के 10 से 12 एग्जाम्स होते हैं, रेलवे की भी बहुत सारे एग्जाम होते हैं और स्टेट लेवल तो भरे पड़े हैं एग्जाम्स में। इन सभी एग्जाम्स को कवर कराता है वाईफाई चैंप कोड, और इस पर्टिकुलर कोड के तहत जो बच्चा प्रिपरेशन करता है इस कोड को यूज करते हुए उसका सिलेक्शन की श्योरिटी एंड गारंटी दोनों होती है। तो आखिर क्या है ये वाईफाई चैंप और कौन है ये वाईफाई चैंप टीम, तो आइए देखते हैं और इंट्रोड्यूस कराते हैं आपको इस टीम से। ये रही आपके सामने वाईफाई चैंप टीम, एक बार देख सकते हैं दो लोग आपके सामने यहां पर बातें करते हुए। आकाश सर, थोड़ा सा आप बताइए यहां पे। देखो, वाईफाई चैंप टीम में सबसे पहले रोहित सर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जो पूरी जीएस को कवर करेंगे। जीएस अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ होती है, बहुत बड़ा एरिया है जीएस का। तो उस जीएस में क्या क्या चीज़ें कवर करनी है, क्या क्या चीज़ें कवर नहीं करनी है, ये सारी जिम्मेदारी रोहित सर की है। उसके बाद संदीप सर, जो अभी आपसे मुखातिब हो रहे थे, जो अभी आपसे बातें कर रहे थे, तो संदीप सर पूरी इंग्लिश को कवर करेंगे। इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग, इंग्लिश को रटना नहीं है, इंग्लिश कैसे समझ में आए, जिससे कि आपके सामने अगर इंग्लिश की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो उसको कैसे टैकल करना है, ये सारी चीज़ें संदीप सर आपको लंबे टाइम से सिखाते चले आ रहे हैं और यहाँ पर भी ये अपना इंग्लिश की पूरी जिम्मेदारी लेंगे। उसके बाद इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है आजकल के एग्जाम्स में करंट अफेयर्स का। तो करंट अफेयर में कृति मैम, आपको पता है कि कृति मैम का करंट अफेयर कितना फेमस है, कितनी चीज़ें करंट अफेयर से आज के एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। तो करंट अफेयर की पूरी जिम्मेदारी कृति मैम ने संभाल रखी है यहाँ पर। उसके बाद रीजनिंग मास्टर ब्लास्टर हितेश सर पूरी रीजनिंग को फोकस करेंगे, चाहे वो रीजनिंग बैंकिंग की हो, चाहे वो रीजनिंग एसएससी की हो, चाहे वो रीजनिंग रेलवे या फिर किसी भी एग्जाम की हो। तो थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ से सिलेक्शन ले चुके हैं इस वाईफाई चैंप टीम से। उसके बाद आती है बात मैथ की, तो मैथ को मैं पूरी तरीके से कवर करने वाला हूँ। अभी बैंकिंग के एग्जाम्स को और रेलवे के एग्जाम्स और एसएससी के एग्जाम्स लाइनअप हैं, तो सारे एग्जाम्स के लिए मेरे लगातार कोर्सेज चल रहे हैं, लगातार क्लासेस चल रही हैं, चाहे वो यूट्यूब पर हो, चाहे वो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पर हो। तो सारी क्लासेज में पूरी की पूरी टीम आपके साथ लगी हुई है और इस टीम का नाम है वाईफाई चैंप टीम, क्योंकि अगर आप लोगों को चैंपियन बनना है तो चैंप टीम से, चैंपियन टीम से पढ़ना ही पड़ेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, क्यों जरूरी है वाईफाई चैंप? इसलिए जरूरी है सर क्योंकि एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको सारे फैकल्टीज, सारे सब्जेक्ट्स कवर हो जा रहे हैं। आपके लिए किसी दूसरे को नहीं देखना है, दूसरे के पास जाने का झंझट ही खत्म। आपकी जीएस यहां पर कवर हो गई, इंग्लिश यहां पर कवर हो गई, करंट अफेयर कवर हो गया, रीजनिंग कवर हो गई और पूरा का पूरा मैथ कवर हो जाएगा। तो इसलिए वाईफाई चैंप टीम को आप लोगों को चूज करना है। तो एक बार अपने मेंटर्स की ये पिक, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जितनी जगह भी इसको शेयर कर सकते हैं, सबसे पहले आप लोग शेयर कर दीजिए इसको धमाकेदार तरीके से। सेकंड, संदीप सर। एग्जैक्टली फिर इसके बाद आगे चलते हैं। सवाल यहाँ पे ये आता है कि आखिर इस चैंप टीम जो आपके बीच में यहाँ पर है, ये चैंप टीम जो पूरे इंडिया के अंदर, इंडिया में होने वाले सारे एग्जाम्स में तहलका मचा रही है। सारे एग्जाम्स में कई हजार बच्चे हर साल सिलेक्शन लेते हैं इस वाईफाई चैंप टीम से पढ़कर। तो पूरे इंडिया के सिलेक्टेड एजुकेटर्स को यहाँ पर एक ही प्लेटफॉर्म पे जोड़ा गया और वाईफाई चैंप नाम से इनको यहाँ पर ये कोड दिया गया कि आपके कोड से, इस वाईफाई चैंप कोड से जो भी बच्चा पढ़ाई करेगा वो अपने सिलेक्शन का इतिहास जरूर रचेगा और आने वाले टाइम में वो लोगों की नजर में और अपनी नजर में भी प्राउड फील करने वाला है। तो आखिर क्या तरीका है, क्या प्रोसेस है इस वाईफाई चैंप टीम से जुड़ने का, आइए देखते हैं इस वीडियो के अगले स्लाइड में। तो नेक्स्ट जो स्लाइड है गाइस, वो है आपकी अनअकैडमी लर्निंग ऐप, यानी हमारी जो क्लासेस होती है, ये वाईफाई चैंप टीम की जो क्लासेस होती है, ये क्लासेस आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे मिलने वाली है। इस लर्निंग ऐप को आप प्ले स्टोर से जाके इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करते ही जैसे ही आप ओपन करते हैं
तो आपके ओपन बटन पे क्लिक करते ही कुछ नेक्स्ट स्लाइड यहां पर ओपन इस टाइप से होती है, जो सबसे पहले मांगता है आपका मोबाइल नंबर अपने साथ रजिस्टर करने के लिए। आप अपना मोबाइल नंबर यहां पर डालते ही गेट ओटीपी वाली बटन पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज कुछ ऐसे आएगा, जहां पे अपने आप वो 6 डिजिट का मोबाइल नंबर लेकर वेरीफाई कर लेगा। वेरीफाई करते हुए ही नेक्स्ट जो आपकी स्लाइड आएगी वो आएगी आपके गोल को सेलेक्ट करने के लिए। तो गोल कैसे सेलेक्ट करना है यहां पर आकाश सर आप बताइए। बिल्कुल, जैसे यहां पर एक एरो का बटन आ रहा होगा, यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपके गोल्स आ जाएंगे। गोल्स का मतलब है आपको किस एग्जाम के लिए स्पेशली तैयारी करनी है। लाइक वो बैंकिंग एग्जाम हो सकता है, यूपीएससी हो सकता है, एसएससी हो सकता है, रेलवे हो सकता है, सीडीएस, एफकेट, सीआरपीएफ हो सकता है, डेट मीन डिफेंस हो सकता है। तो इतने सारे एग्जाम्स और भी बहुत सारे गोल हैं। तो मतलब जिस एग्जाम के लिए भी आपको तैयारी करनी है उसको अपना गोल सेलेक्ट वही करना पड़ेगा। Exactly. जैसे मुझे बैंकिंग की तैयारी करनी है तो बैंकिंग में कौन कौन से एग्जाम आते हैं आपके सामने लिखे हुए हैं। एसबीआई क्लर्क आता है, एसबीआई पीओ आता है, आईबीपीएस पीओ आता है, आईबीपीएस क्लर्क आता है, आरबीआई आता है, अभी आरबीआई का एग्जाम हुआ असिस्टेंट का, आईबीपीएस एसओ आता है, आईबीपीएस में ही नेशनलाइज आ जाता है और आरआरबी आ जाता है, रूरल जिसको हम बोलते हैं। तो सपोज मैंने अपना बैंकिंग का क्या गोल सेलेक्ट कर लिया कि मुझे बैंकिंग की तैयारी करनी है, तो अब मैं इतने सारे बैचेस के लिए, इतने सारे एग्जाम के लिए जितने भी बैचेस आएंगे उन सबकी क्लासेस को मैं यहां से देख सकता हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला तो यही फायदा है, अलग अलग एग्जाम के लिए, अलग अलग बैचेस के लिए अलग अलग पे नहीं करना। इवन अलग अलग एजुकेटर, अलग अलग सब्जेक्ट के लिए भी अलग अलग पे नहीं करना। साथ के साथ ही अगर आपने अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन लिया है तो आपको सारे एजुकेटर भी मिलने वाले, वो मैं अभी बता रहा हूं आप लोगों को, देखो। एग्जैक्टली और एक और अच्छी चीज यहाँ पे ये है सर, जैसे आईबीपीएस आरआरबी का भी यहाँ पे पीओ और क्लर्क अगर हम ऐड कर लें तो टोटल एग्जाम्स हो गए 2, इसमें हो गए 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। इन 8 एग्जाम्स की प्री और मेंस दोनों को अगर ऐड करें तो टोटल यहां पर हो जाते हैं आपकी 16 एग्जाम्स, राइट। प्री और मेंस, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्स का प्री और मेंस दोनों होता है। अब सवाल ये है कि यहां पर बैंकिंग के लिए जिस बच्चे ने फॉर एग्जांपल एसबीआई का सब्सक्रिप्शन लिया तो क्या उसको अदर एग्जाम के लिए लेना है? बिल्कुल नहीं। आपको यहां पे अगला जो प्रोसेस बताया जाएगा, एक एग्जांपल के तौर पे यहां पर बैंकिंग सेलेक्ट करके ये चीज दिखाया जा रहा है। सेम चीज एसएससी पे भी एप्लीकेबल होगी, सेम चीज रेलवे पे भी होगी, सेम चीज एफकैट पे भी होगी, हर एक किसी पर होगी जितने भी गोल आप सेलेक्ट करने वाले हैं। तो बैंकिंग का ये चीज करते ही आप सब्सक्रिप्शन जो भी आगे का प्रोसेस आकाश सर बताएंगे, आपको ये सारी क्लासेस मिलेगी, वो भी एक प्लेटफॉर्म के अंदर, जिसके लिए दोबारा आपको पैसे लेने की जरूरत नहीं है। इन सारी क्लासेस के लिए टोटल कितना अमाउंट देना है वो आप आगे देखते चलिए। तो जैसे ही मैंने बैंक एग्जाम सेलेक्ट किया, इसका मतलब है मेरा टारगेट है बैंक में जॉब करना। अब वो कोई सा भी हो सकता है, चाहे वो बैंक क्लर्क हो सकता है, बैंक पीओ हो सकता है, या फिर गिवन जो आपको दिखाई दे रहा है इसमें से कोई सी भी एग्जाम के लिए। तो बैंक जैसे ही सेलेक्ट करोगे आपके सामने कुछ ऐसी विंडो आ जाएगी, मैं आपको इधर करके दिखा देता हूं, ठीक है। ये आपके सामने एक ऐसी विंडो आ जाएगी, ये ठीक, ये विंडो आ जाएगी आपके पास। अब इस विंडो में आएगा गेट सब्सक्रिप्शन, सबसे बड़ी चीज है गेट सब्सक्रिप्शन। तो जैसे ही गेट सब्सक्रिप्शन पर आप क्लिक करोगे, गेट सब्सक्रिप्शन का मतलब है कि मैं सर्विसेज लेना चाह रहा हूं, सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहा हूं। तो गेट सब्सक्रिप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने एक ये विंडो आ जाएगी, बैंक एग्जाम सब्सक्रिप्शन। 1 मंथ, 3 मंथ्स, 6 मंथ्स, 12 मंथ्स एंड 24 मंथ्स। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका ग्रेजुएशन चल रहा है, अभी फर्स्ट ईयर है, या हो सकता है अभी 12th करके ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में आए हो, सेकेंड ईयर में हो, और वो पूरे 2 साल तैयारी करना चाहते हैं सिर्फ बैंकर बनने के लिए या बैंकिंग एग्जाम क्लियर करने के लिए। तो 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन वो प्रेफर करें। मैं तो यही कहूंगा, जिन लोगों का एग्जाम हो चुका है और फाइनली इस बार सिलेक्शन लेना चाह रहे हैं, मतलब एक ही साल देना चाहते हैं अपना, तो वो 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन ले। संदीप सर कंटिन्यू करिए। एग्जैक्टली और यहाँ पर ये 12 मंथ्स का जो सब्सक्रिप्शन होगा वो एक्चुअल में सारे बच्चों के लिए ज्यादा बेस्ट होगा। बिल्कुल, जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है वो डेफिनेटली 24 मंथ्स के साथ जा सकते हैं। बैंकिंग का गोल रखने वाले बच्चे बैंकिंग गोल सेलेक्ट करके 24 मंथ्स ले, एसएससी का गोल रखने वाले एसएससी सेलेक्ट करके वहां पर 24 मंथ्स, रेलवे वाले रेलवे एंड एफकैट से इतने भी जो भी आप गोल सेलेक्ट करते हैं, अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं है तो आप 24 मंथ्स के साथ जाइए, और ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है देन डेफिनेटली आपके लिए बेस्ट पैकेज होता है 12 मंथ्स, क्योंकि इतने
समय के अंदर आप उस पर्टिकुलर फील्ड के कम से कम 2 एग्जाम दे सकेंगे और उस 2 एग्जाम में अपनी एक सीट 100% रिजर्व कर लेंगे। सपोज जैसे अब मैं इसके फायदे बता दे रहा हूं, जैसे आपने अभी सब्सक्रिप्शन लिया पूरे 12 महीने का, तो 12 महीने में अगर आपके प्री के लिए जितने भी बैचेस चल रहे हैं तो उनकी क्लासेस मिल जाएगी, मेंस के लिए जितने भी बैचेस चलेंगे उनकी क्लासेस मिल जाएगी, इंटरव्यू के लिए जितने भी बैचेस आएंगे उनकी क्लासेस भी मिल जाएंगी। यहां पर सबसे बड़ी बात, अब जैसे सपोज एक एग्जाम हो गया, उसके बाद दूसरा कोई बैंकिंग का एग्जाम आएगा, उसके लिए जितनी क्लासेस होंगी वो भी मिल जाएंगी। मजे की बात तो यह है कि हम जितने एजुकेटर वाईफाई चैंप टीम के हैं, इनके अलावा किसी और एजुकेटर की क्लासेस को भी आप देखना चाहते हैं तो वो क्लासेस भी वाईफाई चैंप के थ्रू यहां पर मिल जाएंगी। सबसे बड़ा फायदा तो यही है सर। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा सपोर्ट है स्टूडेंट्स के लिए कि फॉर एग्जांपल आपको इंग्लिश संदीप सर से पढ़ना है और साथ ही साथ किसी और एजुकेटर से भी आपको इंग्लिश पढ़ना है, तो वहां पर आपके लिए प्लस पॉइंट ये है कि आपको दूसरे एजुकेटर से पढ़ने के लिए आपको दूसरा सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, यानी आप यहां पर जो एक सब्सक्रिप्शन जो प्रोसेस आपको बताया जा रहा है, ये 12 मंथ्स का आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया। अब 12 मंथ्स के अंदर अनअकैडमी पे जितने भी एजुकेटर पढ़ाते हैं वो सारे एजुकेटर्स की क्लासेस, चाहे वो इंग्लिश की हो, चाहे वो मैथ्स की हो, चाहे रीजनिंग की हो, जीएस की हो, जीए की हो, जिस भी सब्जेक्ट, जिस भी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हो, उस एग्जाम के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, उस सब्जेक्ट्स के जितने भी एजुकेटर्स हैं, आप उन सबसे पढ़ सकते हो। बिल्कुल, ये प्लस पॉइंट है। तो जैसे ही आपने 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट किया, कंटिन्यू पर जैसे ही क्लिक करेंगे, आफ्टर दैट आपके सामने इस तरह की कंफर्म डिटेल की विंडो आ जाएगी। यहां पर कंफर्म हो गया कि बैंक एग्जाम सब्सक्रिप्शन 12 मंथ। यहां पर एक एंटर रेफरल कोड की डिटेल मांगी गई है कि आप कोई कोड अप्लाई करिए जिसके बिहाफ पर आप 10% डिस्काउंट ले सकें और सारी सर्विसेज को एक्सेस कर सकें। तो आपको यहां पर जो कोड यूज करना है वो कोड यूज करना है वाईफाई चैंप। तो मैं बार बार बता रहा हूं, वाईफाई चैंप, स्पेस नहीं देना है, WIFICHAMP, वाईफाई चैंप, किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। और वाईफाई चैंप जैसे ही आप अप्लाई करेंगे, यहां पर टाइप करेंगे और अप्लाई का बटन जरूर दबाना, तो जैसे जो 6000 की फीस थी पूरे साल की, वो फीस हो जाएगी आपकी 5400। दैट मीन्स पूरा 10% का ऑफ इस पर मिल जाएगा आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल, दूसरी चीज, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने के फायदे क्या क्या हैं। सबसे पहला फायदा तो आपको सारे एजुकेटर्स की क्लासेस मिल जाएंगी। पहली चीज, वाईफाई चैंप टीम के साथ साथ और जितने भी एजुकेटर, उन सब की क्लासेस भी मिल जाएंगी, पीडीएफ मिलेंगी, प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी। जितने भी फायदे हैं, इससे ज्यादा आपको कहीं नहीं मिल सकता। क्यों संदीप सर, क्या कहना है इसके बारे में आपका? और सर ये एक्चुअल में बहुत बड़ी चीज है। जब मुझे अभी ये सारी फैसिलिटीज तो आज की डेट में बच्चों के पास है। एक जमाना था सर जब वहां पर मैथ्स पढ़ना होता था तो मैथ्स की अलग फीस देनी होती थी, रीजनिंग पढ़ना होता था, रीजनिंग की अलग फीस देनी होती थी, हर सब्जेक्ट की एक अलग फीस देनी होती थी, और सर हॉस्टल भी लेना होता था। आज की डेट में क्या है, कुछ नहीं, बस मोबाइल में रिचार्ज करके बच्चा आराम से घर पे बैठ के पूरे इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकता है, बस इस वाईफाई चैंप कोड को अप्लाई करके इस पूरे प्रोसेस के दौरान उस ब्लैंक में। तो यहां पर आप सभी लोगों के लिए जैसे जैसे ये जमाना बीतता जा रहा है, वैसे वैसे चीजें उतनी ही ज्यादा इजी होके आपके बीच में आती जा रही है। और अच्छी चीज ये है कि पहले के समय में जो बच्चे होया करते थे वो टीचर्स के पास जाके पढ़ा करते थे। आज टीचर हर एक बच्चे के मोबाइल पे होता है, हर एक बच्चे के लैपटॉप पे होता है, और वहां पर ये नहीं कि कोई भी ऐसे वैसे टीचर्स, आप पूरे इंडिया के टॉप के एजुकेटर्स यहां पर हैं। आपको जिन फोटो को मैंने अभी दिखाया जो वाईफाई टीम के एजुकेटर्स हैं, उसमें से कोई भी पर्सन 5 साल से कम एक्सपीरियंस के नहीं है। मैंने खुद 2010 से बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया इस पर्टिकुलर फील्ड में। आकाश सर का भी ऐसा एक्सपीरियंस है, और जितने भी यहाँ पर एजुकेटर्स दिखे वो सारे के सारे हैं। और दूसरा, इनका जो कन्वर्जन रहा है, इनके द्वारा पढ़ाए गए बच्चे, जैसा कि और बहुत सारी वीडियोज में हम ऑलरेडी बताते रहते हैं, हजारों की संख्या में हर साल बच्चे इस टीम के द्वारा सिलेक्ट होते हैं सभी एग्जाम्स को लेकर, चाहे वो बैंकिंग हो, एसएससी हो, रेलवे हो, या तो सीडीएस वगैरह कोई सभी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स में। तो ये सर ने अभी बताया कि अब इस पर्टिकुलर प्रोसेस में जैसे ही आप अप्लाई कर देते हैं कोड वाईफाई चैंप, तो उसके बाद नेक्स्ट कौन सी बटन दबानी है सर? प्रोसीड टू पेमेंट। बिल्कुल, प्रोसीड टू पेमेंट, दैट मींस पेमेंट के लिए प्रोसेस हो जाएगा। और पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। कुछ लोग ईएमआई की फॉर्म में अगर करना चाहते हैं तो ईएमआई भी कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, एजुकेशन पर किया गया
जो खर्च पैसा है वो हमेशा इन्वेस्ट माना जाता है, क्योंकि उसके हाई रिटर्न आते हैं। ये बात आप लोग याद रखना। एजुकेशन पर खर्च किया गया मनी, खर्च किया गया टाइम कभी भी वेस्ट नहीं जाता, वो इन्वेस्टमेंट है और उसका हाई रिटर्न मिलेगा, बशर्ते आपको अच्छे मेंटर्स मिल जाएं। तो वाईफाई चैंप टीम से अच्छा मेंटर आपके लिए कहां पर हो सकता है, क्योंकि एक ही प्लेटफॉर्म पर सारे सब्जेक्ट आपको कवर कराए जा रहे हैं। कोड याद रखना वाईफाई चैंप। और प्रोसीड टू पेमेंट, आपको पता है ये पेमेंट आपको किस मोड में करना है भाई, जिसके पास जिसका कार्ड होगा वो उसी तरीके से कर सकता है। उसके साथ साथ गूगल पे से भी हो सकता है, वॉलेट से भी हो सकता है, पेटीएम से भी हो सकता है, फ्री चार्ज, ओला मनी, बहुत सारे तरीके दिए गए हैं पेमेंट करने के। सो गाइज, ये रही पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको, जिससे आप जिस इंफॉर्मेशन के तहत आप वाईफाई चैंप टीम के साथ जुड़ सकते हैं। बहुत जरूरी होता है, एक सपना होता है हर एक स्टूडेंट का कि यार मुझे इस गोल को क्रैक करना है इतने टाइम के अंदर, लेकिन कितने % बच्चे वहां पर उस गोल तक पहुंच पाते। बहुत सारी दिक्कतें वहां पर होती है। वो सारी प्रॉब्लम्स एक्चुअल में जब तक उन सारी प्रॉब्लम्स को शॉर्ट आउट नहीं किया जाएगा तब तक इंसान का या किसी स्टूडेंट का उसके लक्ष्य तक पहुंचना मुश्किल होता है। और यहां पर वाईफाई चैंप टीम आपको केवल व केवल बल्कि पढ़ाएगी नहीं, बल्कि आपको सिलेक्शन भी दिलाएगी। बिल्कुल, क्योंकि हमें पता है कि सिलेक्शन दिलाने के लिए केवल व केवल बच्चे को पढ़ाना नहीं है, बल्कि उसको नेगेटिव चीजों से बचाना भी है। नेगेटिव वायरस जो मार्केट में घूम रहे हैं, जो कहीं ना कहीं उसको जकड़ लेते हैं और दूसरे रेस में उससे आगे हो जाते हैं, उससे भी उसे प्रोटेक्ट करना है, उसकी स्पीड भी बढ़ानी है, उसको टाइम टू टाइम उसको गाइड भी करना है, टाइम टू टाइम उसकी एक एक चीज को चेक भी करते रहना है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चा इधर उधर भटक रहा है। तो आपके लिए कंप्लीट थिंग जो आपको चाहिए आपकी मंजिल तक पहुंचने के लिए, इतिहास गवाह है, वाईफाई चैंप टीम पिछले कई सालों से करती आई है और आगे भी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए करती रहेगी। तो अपॉर्चुनिटी है इस टीम से जुड़ने का और बहुत ही नॉमिनल चार्ज में आप सारे के सारे एजुकेटर से पढ़ने का। तो ये बहुत ही अच्छी चीज है जिसको फटाफट ग्रैब करना चाहिए। तो आई थिंक ये इंफॉर्मेशन काफी है। आकाश सर क्या कहना चाहेंगे बच्चों को? बाकी नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या है बच्चों के लिए। एंड दैट इज द इंफॉर्मेशन कि अगर आपको कुछ भी डाउट होता है, आपने यहां पर इस प्रोसेस के दौरान अगर कोई सवाल आपके मन में आता है, कोई चीज पूछना है आपको, तो ये मेरी इंफॉर्मेशन है मेरे सोशल साइट्स की। आप इन सोशल साइट्स पे मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप्स है, पेज है, ग्रुप है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम, इन जगहों पे आप अपने सवाल को पूछ सकते हैं, पुट कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, इस परिवार से, इस टीम से जुड़ने की कोई भी चूक नहीं होनी चाहिए। एक छोटी सी चूक आपके इस साल को फिर से बर्बाद कर सकती है। तो कोशिश कीजिए कि अपनी जिंदगी को संवारना है, इसलिए आपकी कंफ्यूजन उसको दूर करके हमारे साथ जरूर और मैं तो एक ही बात कहना चाहूंगा सर लास्ट में कि सर। आप अपनी लाइफ के ये आने वाले 3 से 4 महीने वाईफाई चैंप टीम को दीजिए और वाईफाई चैंप टीम पूरे 50 साल जो आगे के होंगे आपके, उस फ्यूचर की, ब्राइट फ्यूचर की जिम्मेदारी लेगी। सिक्योरिटी एग्जैक्टली, जो बहुत मैटर करता है सर। बिल्कुल। और इससे बड़ी बात तो अब आई डोंट थिंक एक स्टूडेंट के लिए किसी भी मेंटोर की तरफ से हो सकती है। तो इसी के साथ केवल इतना ही सर। नेक्स्ट स्लाइड आई थिंक बच्चों के लिए यहां पर है, जहां पर वो इस पर्टिकुलर वीडियो को बहुत सारे बच्चों तक शेयर करेंगे। हो सकता है आपने सब्सक्रिप्शन पहले ले रखा हो, तो आप दूसरों तक शेयर कीजिए सो दैट दूसरे लोग इस सब्सक्रिप्शन लेकर इस टीम के साथ जुड़ सके और अपने सपने को साकार कर सके। सो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और इस परिवार के साथ, इस टीम के साथ हमेशा के लिए कनेक्ट हो जाइए। आने वाले 6 महीने से 1 साल के अंदर आपके पास आपकी सरकारी नौकरी होगी। इस वीडियो में केवल इतना ही। थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट। गॉड ब्लेस यू।